ट्रायल पैसेज शुरू होगा 3 सेकंड बाद। वर्षों पहले जब मनुष्य का इस धरा पर आगमन हुआ तो उसमें अपने अथवा पराये की भावना नहीं थी विराम। वह प्रकृति के नियंत्रण में अपने समुदाय के साथ रहता था विराम। प्रकृति प्रदत्त चीजों से ही संतुष्ट रहता था विराम। प्रकृति के अनुकूल कार्यकलाप से उसके पूरे समुदाय और उसकी पूरी दिनचर्या एवं जीवन शैली नियंत्रित थी विराम। लेकिन यह स्थिति अधिक दिनों तक नहीं टिक सकी विराम। मेन पैसेज शुरू होगा 3 सेकंड बाद। मस्तिष्क के विकास के साथ साथ उसमें अपनत्व की भावना का भी विकास होने लगा विराम। इससे वह अपने आसपास के लोगों को अन्य लोगों से अलग समझने लगा विराम। धीरे धीरे मानव समुदाय कबीलों में विभाजित हो गया विराम। प्रत्येक कबीले के अपने आचार विचार एवं क्रियाकलाप होते थे विराम। एक कबीले के लोग अपने को दूसरे कबीले से अलग समझते थे विराम। अनेक कारणों से बार बार उनके बीच संघर्ष हो जाया करता था विराम। प्रत्येक कबीले एक दूसरे को शत्रुता की भावना से देखते थे एवं उन पर अधिकार करने को तत्पर रहते थे विराम। यद्यपि उनके बीच कभी कभी मित्रता भी हो जाती थी जो अपवाद मात्र थे विराम। पैरा सभ्यता ज्ञान कोमा अर्थव्यवस्था आदि की प्रसार व विकास के कारण इन कबीलों का संयोजन जनपदों महाजनपदों आदि से होते हुए वर्तमान में देश के रूप में हो गया है विराम। एक देश के क्षेत्रफल का प्रशासनिक एवं अन्य कारणों से सुविधा के लिए बड़े प्रदेशों में विभाजित कर दिया गया है विराम। लेकिन वर्तमान में इन प्रदेशों को और छोटे भागों में बांटे जाने की मांग जन समुदाय में मुखरित हो रही है विराम। इसके कारण भी बताए जा रहे हैं विराम। छोटे राज्य बनाए जाने के विभिन्न लाभ हैं ऐसा छोटे राज्यों के समर्थन में कहा जा रहा है विराम। लेकिन इस बात से भी मुंह नहीं मोड़ा जा सकता कि इसकी अनेकों हानियां भी हैं विराम। इन लाभ एवं हानियों का सूक्ष्म अवलोकन करते हुए ही किसी सुझाव या निष्कर्ष पर पहुंचा जा सकता है विराम। पैरा भारत में छोटे राज्यों की मांग नई नहीं है विराम। आजादी के पहले से ही लोगों द्वारा छोटे राज्यों की मांग की जा रही थी विराम। कांग्रेस ने इस बात का समर्थन भी किया था विराम। लेकिन आजादी के पूर्व होने वाली यह मांग भाषाई आधार पर थी विराम। आजादी के बाद धीरे धीरे यह मांग तीव्र होने लगी विराम। 1948 में जेबीपी समिति का गठन राज्य पुनर्गठन के निरीक्षण हेतु किया गया विराम। जिसकी रिपोर्ट में कहा गया कि भाषाई आधार पर राज्यों का गठन उचित नहीं है विराम। लेकिन व्यापक मांगों को देखते हुए ऐसा कर देना चाहिए विराम। इस निष्कर्ष को लेकर आंदोलन तीव्र हो गया विराम। 1952 में पोटटो श्री रामलुलु का 56 दिन के आमरण अनशन के बाद देहांत हो गया विराम।
इस बात ने आंदोलन को हवा दे दी विराम, जिससे 1953 में आंध्र प्रदेश का गठन कर दिया विराम। इस प्रकार आंध्र प्रदेश भाषाई आधार पर गठित पहला राज्य बना विराम। पैरा आगे भी और अधिक मांग को देखते हुए 1953 में ही फजल अली की अध्यक्षता में राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन किया गया विराम। इस आयोग की सिफारिश पर 14 राज्यों एवं 5 केंद्र शासित प्रदेशों का गठन किया विराम। इसके बाद के समय में पांडिचेरी, दमन एवं द्वीप, गुजरात, नागालैंड, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड, झारखंड राज्यों का गठन करने के बाद अब कुल 28 राज्य एवं 7 केंद्र शासित प्रदेश हैं विराम। लेकिन अभी भी राज्यों के पुनर्गठन की मांग बराबर बनी हुई है विराम। क्षेत्रीय लोगों द्वारा की जा रही मांग के निहित तक है, लेकिन सभी में एक तर्क प्रमुख है कि यहाँ विकास हेतु ध्यान नहीं दिया जा रहा है विराम। वर्तमान में भारत में राज्य पुनर्गठन के कई कारण हैं विराम। कुछ जगह यह विकास में पिछड़ेपन को लेकर है, तो कुछ जगह भाषा को लेकर, कुछ जगहों पर जातीय भेदभाव की शिकायतें मिलती है, तो कुछ जगह भौगोलिक असमानता। ज्ञातत्व है कि भारत विविधताओं का देश है विराम। यहाँ ये बातें स्वाभाविक है विराम। अगर इन बातों को लेकर राज्यों का गठन किया जाता रहे तो भारत में अनगिनत राज्य बन सकते हैं, जो कि अपने आप में और भी जटिल समस्या बन सकती है विराम। अतः इस बारे में कुछ निष्कर्ष निकालने से पहले हमें छोटे राज्यों के सकारात्मक एवं नकारात्मक पक्षों पर गहनता से विचार करना होगा विराम। पैरा प्राय ऐसा देखा गया है कि छोटे राज्यों में विकास की संभावनाएं अधिक होती हैं विराम। इसके पीछे अनेकों प्रकार के कारण उत्तरदायी होते हैं विराम। राज्यों के छोटे होने पर प्रशासनिक विकेंद्रीकरण अधिक सुगमतापूर्ण तरीके से तथा विस्तृत रूप में होता है विराम। इससे व्यक्ति की समस्या को अधिक करीब से समझने में मदद मिलती है विराम। प्रशासन में अधिक पारदर्शिता आती है विराम। भ्रष्टाचार भी कम होने की संभावना रहती है विराम। पैरा छोटे राज्यों में प्राय भौगोलिक आपदा पाई जाती है विराम, जिससे वहां समान प्रकार के कार्यकलापों का विकास किया जा सकता है विराम। इससे आर्थिक विकास को गति देने में भी सहायता मिलेगी विराम। राज्य का क्षेत्रफल कम होने पर यहाँ पर पाई जाने वाली सामाजिक विविधता की भी कम होने की संभावना रहेगी विराम, जिससे लोग एक दूसरे के अधिक करीब रह सकेंगे विराम। जातीय हिंसा की समस्याएं भी कम हो सकती हैं विराम। राजनीतिक रूप से भी अधिक कुशलता लाई जा सकती है विराम। पैरा प्राय ऐसा भी माना गया है कि शिक्षा यदि मातृभाषा में दी जाए तो उससे व्यक्ति में अधिक कुशलता लाई जा सकती है विराम। छोटे राज्यों के होने पर इस बात की संभावना काफी हद तक बढ़ जाती है कि राज्य के लोगों को एक भाषा में शिक्षा प्रदान की जाए विराम। इससे शिक्षा में गुणवत्ता आने की संभावना
अधिक आ जाती है विराम। छोटे राज्यों द्वारा उनके यहाँ पाए जाने वाले प्रत्येक संसाधन का दोहन अधिक कुशलता पूर्वक किए जाने की संभावना भी अधिक होती है विराम।